यूनिट में हम डेजर्ट कूलर की रिपेयरिंग के बारे में सीखेंगे। इस यूनिट के समापन पर आप डेजर्ट कूलर के विभिन्न भागों के बारे में बता सकेंगे, डेजर्ट कूलर के कार्य करने की पद्धति तथा डेजर्ट कूलर को रिपेयर करने हेतु प्रयोग की जाने वाली पद्धति का विस्तार में वर्णन कर सकेंगे। डेजर्ट कूलर एक ऐसा साधन है जो पानी के साधारण वाष्पीकरण के जरिए हवा को ठंडा करता है। डेजर्ट कूलर विभिन्न प्रकार के आकार एवं रूप में उपलब्ध है। उनका प्रयोग अधिकतर घरों, दुकानों, अस्पतालों और कार्यालयों में ठंडी हवा प्रदान करने के लिए किया जाता है। उन्हें घर के अंदर रखा जा सकता है या बाहर खिड़कियों में भी लगाया जा सकता है। डेजर्ट कूलर विशेष रूप से ऐसे मौसम के लिए उपयुक्त होते हैं जहां हवा गर्म होती है और नमी कमी होती है। ये यूनिट साधारणतः बहुत कम आवाज करते हैं और सामान्य तौर पर प्रयोग की जाने वाली एयर कंडीशनिंग यूनिट से कम ऊर्जा का प्रयोग करते हैं, साफ हवा प्रदान करते हैं और पर्यावरण के लिए भी बेहतर होते हैं। चलिए अब हम डेजर्ट कूलर के विभिन्न भागों पर जानकारी प्राप्त करते हैं। डेजर्ट कूलर के विभिन्न भाग हैं फैन मोटर, फैन कैपेसिटर, फैन ब्लेड्स, स्पीड एवं पंप स्विच, सबमर्सिबल पंप, साइड पैनल एवं बॉडी। चलिए अब हम यह देखें कि ठंडी हवा प्राप्त करने के लिए डेजर्ट कूलर कार्य कैसे करता है। डेजर्ट कूलर पानी के वाष्पीकरण अर्थात पानी को वाष्प में बदलने के सिद्धांत का प्रयोग करते हुए तापमान को कम करता है। गर्म शुष्क हवा को ठंडी नमी भरी हवा में बदला जाता है। इस प्रक्रिया में हवा में उपस्थित ऊर्जा कम नहीं होती है। पानी के वाष्पीकरण के लिए हवा में विद्यमान ताप का प्रयोग किया जाता है।